क्या तुमने कभी सोचा हमें हिचकी क्यों आती है? आपके हिसाब से जब हमें कोई याद करता है तो? ना मुन्ना ना। तो देखो, हमारे लंग्स के नीचे और पेट के ऊपर एक डायफ्राम नाम की मसल होती है, और जब हम सांस लेते हैं तो ये डायफ्राम ऊपर नीचे होता है ताकि लंग्स को जगह मिल सके हवा भरने के लिए। तो होता क्या है, जब हम जल्दी जल्दी खाना खा लेते हैं या इतना खा लेते हैं कि पेट में जगह ही ना बचे, तब हमारा पेट फूल जाता है और डायफ्राम को जगह ही नहीं मिलती ऊपर नीचे होने की। तो डायफ्राम अजीब तरीके से काम करने लगता है, जिससे लंग्स भी अच्छी तरीके से काम नहीं कर पाते, और इसकी वजह से गले में स्थित एक मसल जो सांस लेते और छोड़ते वक्त खुलती और बंद होती है, उसके दौरे पड़ने लगते हैं और उसको ही हम हिचकी बोलते हैं।